बाय बाय। सारा कुछ तो बंद हो चुका है। भाई देखिए गंद कितना डाला हुआ है। गंद कहाँ से आ गया, गंद कहाँ से आ गया, कहाँ से आ गया, कहाँ से आ गया। इनके स्वाद होंगे, गंद आए हैं इनके अंदर से। देखो ये मैंने साफ किए हैं, ये भी साफ किया, ठीक है, ये भी साफ है, इसको भी किया है, इसको भी किया, और इनके पिंजरों को भी साफ किया, सारा केज को भी। इनका तो नीचे वाला है ही नहीं, मोबाइल होगा। तो ये मैंने सोचा है कि ना जो दीवार है ना, ये वाली और ये वाली, इसको हम लगे हैं क्या क्या कहना कहना क्या चाह रहे हैं भाई आप? तोड़ने। क्यों? क्योंकि अब इसका काम नहीं रहा, हमने ऊपर लगा दिया मिट्ठू का केज, तो मिट्ठू ने ऊपर जगह घेर ली हमारी, तो कहते कि ना हमने अब आपको ऊपर जाने ही नहीं देना। तो मैंने सोचा है कि फिर इन्हें हम तोड़ देते हैं। तो फिर हम जल्दी से करते हैं ना सफाई। और हमारी जो मुर्गी है ना, उसने भी हमारा कर दिया छोटा सा एक नुकसान। नुकसान ये कर दिया है कि हमारे जो 5 अंडे एक्सपायर हो चुके हैं, और सिर्फ हमारे सिर्फ 2 बेबी निकले हैं, ठीक है। एक वो रहा और एक ये रहा, और भी 2-3 निकले थे मगर वो एक्सपायर हो चुके हैं हमारे। देखो सेल लगी हुई ऊपर, लाइन से बंद किया हुआ मैंने, इधर भी है। तो जल्दी जल्दी से तोड़ते हैं इसे और अपना काम करते हैं स्टार्ट। सब कबूतरों को पहले अंदर बंद कर देते हैं। कबूतरों सबको मैंने बंद कर दिया, ठीक है। मुर्गियाँ भी बंद है, सारा कुछ तो बंद हो चुका है। अब तोड़ते हैं इसको, फिर करनी है हमने सफाई भी। अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अपने तोते लेने के लिए आ गए हैं। बाय बाय। थोड़ा सा मेहनत लगी, सफाई हो रही है सारी। अरे क्या हो गया, कटा तन भी बाहर काट दिए हैं। और राजा भाई राजा गर्मी इतनी ज़्यादा हो गई, अभी 2-3 दिन के अंदर ही ये मुर्गी ने दिया ही था। उस दिन गर्मी इतनी ज़्यादा हो गई है कि इसमें बच्चे भरना भी स्टार्ट हो गया, ठीक है। अब ये अंडा जो है ना, इसमें अपने आप से बच्चा बनना शुरू हो गया, और ये एक्सपायर भी हो चुका है। इसको एक मेंटेन दर्जा हरारत मिला नहीं ना, इसलिए ये ख़राब हो चुका है। तो इस जाली को यहाँ बिछाते हैं। ये जाली है गाइस, मैंने यहाँ से उतारी है, ठीक है, और यहाँ पे अच्छी तरह से मैंने लगा दी है वाली जाली, क्योंकि ये जाली जो है ना ज़्यादा हैवी है। और काम इसका ये है मुझे कि मैंने लगानी है इसको यहाँ पे। ये देखो, ये जो ना एक तोतों ने तोड़ा हुआ है ना, इसको यहाँ पे लगानी है। तो तोते की जगह, तोते की और रुक जो मैं बताता हूँ तोते किधर गए। तोते चले गए हमारे इधर। और गाइस एक और बात बतानी है, ठीक है। हमारे जो तोते हो गए थे 3, अच्छा, उनमें से 1 फीमेल और 2 मेल हो गए थे, ठीक है। ये हो गए टोटल 3। समझ गया। इस वजह से हमने उसको ना दे दिया किसी को। तो अब ये हमारे पास सिर्फ और सिर्फ 2 रह गए हैं। ये पेड़ है हमारा पूरा, पेड़ रख लिया। फिर मेल एक्स्ट्रा लड़ी जा रहे थे, तो हमने सोचा कि ना इन्हें एक को यार किसी को दे दें। ये अब्दुल्ला भाई काफी देर से लगे हो, कितनी देर है, क्या रह गया? बस क्लीन भाई हो गया, अभी हो गया बस। और क्या होगा तुम लोग का ही नया घर बन रहा है, तुम लोगों का ये सारा कर रहे हैं। इसकी पार्टीशन वगैरह ख़त्म करके, ये पार्टीशन ऊपर पड़ी हुई है, ये देखें। तो ये बड़ा कर दिया। ये पहले था यहाँ पे पार्टीशन करके, यहाँ पे सारा बंद था, अब कंप्लीट बड़ा कर दिया। कुछ ये लगा दिया, कुछ वहाँ पे बांध दिया, ये निकाल दी भाई। इनको थोड़ा सा बढ़ा देना घर। हो गया, चलें, हो गया। चलो पकड़ो यार, फिर उन्हें नए घर में शिफ्ट करें। बंद कर दिया अभी किसी से दरवाज़ा बंद कर लेते हैं। सारा अंधेरा हुआ अभी। टाइम पता क्या हो रहा है आपको बताऊं तो आपको यकीन नहीं होगा कि 11 बज रहे हैं। पकड़ा इसको।
ये ना जो ये अब डरती है, ये नहीं आती, आती है आता पता नहीं क्या इनकी सूरत हाल। पकड़ लो यार अब्दुल्ला, पकड़ लो पकड़ लो। चले माशाल्लाह माशाल्लाह, चलो भी दोनों यार न्यू आपके घर। लिए मैंने इतना बड़ा घर किया है, हाँ ठीक है। क्या हो गया है? चलो भाई आ जाओ आ जाओ आ जाओ। चले भाई माशाल्लाह, इन दोनों को घर में छोड़ दिया इनके। हाँ भाई कुछ बड़ा बड़ा घर को फील हो रहा है। हाँ क्या हो गया तू मिट्टू? ओए लाइट चल गई ओए। चलो अभी बंद कर दें हसीन का कर यार। चलें अब आप रात न्यू घर में गुजारें, सुबह बताइएगा कैसा रहा ये बड़ा घर खुला, आपको ठीक लगता है, अच्छा लगता है कि नहीं लगता। तो गाइस ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और हमारे चैनल से आ रही है अब्दुल्ला भाई, क्या हो गया? यार नींद भी बहुत ज्यादा आ रही है, देखा क्या हो गया। हमारे हाँ। चैनल ज़ू फॉर यू को सब्सक्राइब बनता है, मस्त है ओके। मस्त है। अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पार्क में स्टंट्स मारने जाना है। बाय। बाय।